गैस ये बाइक है RTR 160 BS6 में है। इसमें देखिए प्रॉब्लम क्या है। इसके जो पीछे के डिस्क पैड होते हैं, इसके डिस्क पैड कट गए हैं। विधि निकाल करके हम दिखाते हैं आपको ये किस तरीके से कटे हुए हैं और कौन सी कंपनी हम डालते हैं वो भी आपको दिखाते हैं, और कितने के पड़ते हैं ये भी आपको बताएंगे। सो गाइस शुरू करते हैं वीडियो। इसके लिए हमें व्हील खोलना होगा। व्हील के लिए इसमें एक एक्सल दी हुई है, इस एक्सल को खोलेंगे। इसने इसको खोला। चलिए पहले इसका कवर हटा लेते हैं। इसका कवर हट गया। अब ये इसका एक पैड निकला, देखिए दूसरा भी निकालते हैं। ये इसके पैड जो हैं ये घिस गए हैं बहुत ज़्यादा। तो इसको हम खोलेंगे। इसको खोलने के लिए इसमें जो एक पेंच लगा है हम इसे खोलेंगे। इसके अंदर 5 की LP से लगा हुआ है। इसको भी खोलेंगे। तो गाइस ये देखिए डिस्प्ले बिल्कुल ही घिस चुके हैं, घिस गए हैं। और हम नए की बात करें तो हम इस कंपनी के डालेंगे डिस्क पैड, ब्रेक पैड, अपाची RTR। ठीक है, इसको निकालते हैं। देखिएगा ये इतने इस तरीके से होती है मोटाई। इसमें एवेस्टॉस में लगा होता है ये। और ये देखिए कितने घिस गए हैं। इसमें देखिए दोनों में, और इसमें देखिए कितना फ़र्क है। तो ये आप देख रहे हैं ये घिस गए हैं। अगर ये गाड़ी BS6 मॉडल है, 20 मॉडल गाड़ी है, अगर ये गाड़ी वाले इन पैडों को न डलाते अगर अभी और गाड़ी चलाते रहते, गाड़ी हमारे पास सर्विस पे आई है, तो ये जो डिस्प्ले लाइट देख रहे हैं फिर ये कट जाती है और ये पड़ती है 1100 रुपये या 900 रुपये के करीब ओरिजिनल TVS कंपनी की। तो हम इसमें ये डिस्क पैड डालेंगे तो आपको मार्केट से मिल सकते हैं 350 या 300 रुपये तक के। अगर हम इसको बैठा लेंगे यहाँ पर तो ये भी एक ही आ पाएगा, दूसरा इसके अंदर आ भी नहीं पाएगा, क्योंकि ये इसका पिस्टन जो है ये बाहर आ चुका है। तो पहले हम इस पिस्टन को अंदर बैठा देंगे। बैठाने के लिए हम इसका इस्तेमाल करेंगे, वो छटकी से बोलते हैं। देखिएगा ये बैठा, ये हालांकि बाहर फिर निकल आया, क्योंकि इसलिए निकल आया ये। हम इसके खोलने पड़ेगा क्योंकि इसमें ऑयल बॉक्स जो है, मास्टर सिलेंडर जो है वो पूरा भरा हुआ है ऑयल से। उसमें प्रेशर हम जब वापस जा रहा है तो वापस प्रेशर इसमें मार दे रहा है, इसलिए बाहर निकल आया। अब हम यहाँ से इसकी एयर निकाल देंगे। जो यहाँ पर ऑयल ज़्यादा भरा हुआ है वो यहाँ से निकल जाएगा, उसके बाद इसी बैठ पाएगा। इसके लिए हम इसमें 8 का रिंग स्पिनर चाहिए होगा। ये यहाँ से निकल रहा है और हम इसको यहाँ से बैठा देंगे। ये देखिए कितना सर निकला। इसको इतना बंद कर देंगे इसे। इसको
तो गाइस अब इसका ये इस बोल्ट को कस देंगे। इसको लगा देते हैं। तो वैसे इसके पड़ चुकी है, ब्रेक लगाएंगे, ब्रेक लगेंगे। ओके, ये चल करके सही आ जाएंगे। ब्रेक वैसे इस पर अभी नए डाले हैं, वो ऐसे जमा करना होगा, सही आ जाएंगे। इसका ही रह गया कवर, ये कवर लगा देते हैं।